मेरा नाम मनोज खुशहाल है। मैं बीजलपुर रहता हूँ। मैं पिछले 15 दिनों से कंधे और सर्वाइकल के दर्द से बहुत ज़्यादा पीड़ित था। तो मुझे पता लगा कि मेरे घर के पास में ही केशवबाग रोड चमेली देवी स्कूल के पास में डॉक्टर मनीष कुंदवानी जी का फिजियोथेरेपी सेंटर है, मिडास फिजियोथेरेपी के नाम से। मैं डॉक्टर की सलाह से वहाँ गया और वहाँ पे अभूतपूर्व लाभ उससे मिला है। और मैं सभी लोगों से अनुरोध करता हूँ, आसपास के जिसको जॉइंट पेन है, थेरेपी की ज़रूरत है या किसी तरह की नसों की प्रॉब्लम है, तो 4 दिन में मुझे 100% मतलब जो मेरा सर्वाइकल का पेन था, वो कंधे का पेन था, उसमें बराबर लाभ मिला है। और मैं सभी से कहना चाहूँगा कि इस प्रकार का अगर किसी को जॉइंट पेन या फिजियोथेरेपी, सर्वाइकल पेन, पीठ दर्द, कमर दर्द हो तो एक बार आप मनीष कुंदवानी से जरूर मिलिए।